गाइस, जब कोल्ड हो जाता है हमें, वी सफ़र फ्रॉम सीवियर कोल्ड, तो हम कुछ इस तरीके से करते हैं. So this action, this is called sniffle. SNIFFLE. So next time जब कभी भी cold होता है and you do like this, so actually you say to yourself, I am sniffling. Yeah, I am sniffling. So hope ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो लाइक कर लो, चैनल को सब्सक्राइब कर लो. बाय बाय, टेक केयर.